कैल्शियम, फाइबर, प्रोटीन और मल्टीपर्पज़ गुणों से भरपूर मिलेट्स रागी का हम लोग आज नाश्ता बनाने वाले हैं, रागी इडली। तो उसके लिए 1 कप रागी ले लीजिए, आधा कप सूजी, आधा कप दही और थोड़ा सा नमक और पानी मिला के इसका घोल तैयार कर लीजिए। और इसमें डाल दीजिए 1 चम्मच इनो और इसको स्टीम करने के लिए रख लिए 15 से 20 मिनट तक। और ये बिल्कुल स्टीम होके तैयार है, तो निकाल लीजिए। आप किसी भी चटनी के साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत हेल्दी होता है, वेट लॉस के लिए अच्छा होता है। तो ये रागी इडली ज़रूर ट्राई कीजिए और श्री आनंदम किचन को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब कर दीजिए।